बिसमिल्ल अस्सलाम वालेकुम दिस इज़ मी फ्रॉम अनमोल किचन एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँ तो व्यूवर्स आज मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर करूँगी इस मौसम की एक बहुत ही अहम सब्ज़ी है ये मोंगरे की सब्ज़ी है और ये मोंगरे जो है सब्ज़ी ये बेसिक मूली के पौधे का फल होते हैं तो कुछ लोग इसको सादा बनाते हैं और हमारे यहाँ पे ये बस बनते हैं आलू और मटर के साथ में तो ये मिक्स तीनों वेजिटेबल्स को हमने किस तरह से बनाना है यहाँ पे मेरे पास मोंगरे हैं हाफ के जी साथ में है मेरे पास एक अदद बड़े साइज़ की कटी हुई प्याज लहसुन मैंने हरा वाला लिया फ्रेश आप अगर दूसरा लेना चाहें तो कोई मसला नहीं है साथ में मेरे पास आलू हैं इस तरह स्लाइस में कटे हुए कटिंग का कोई इशू नहीं है आप जैसे चाहें कर सकते हैं साथ में है मेरे पास हाफ के जी मटर वन एंड हाफ टी स्पून नमक वन टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर वन टी स्पून हल्दी और वन टी स्पून चिली फ्लेक्स तीन से चार अदद हरी मिर्चें हैं एक अदद बड़ी साइज़ की कटी हुई टमाटर और ये है मेरे पास अदरक इसको मैं बाद में यूज़ करूँगी तो चलें हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं बिल्कुल आसान तरीके से मैं इसको बनाऊँगी और झटपट ये बन के तैयार हो जाए तो कुछ लोग इसको आ, आ, उबाल के पीस के बनाते हैं कुछ लोग इसको साबित ही कूट के बनाते हैं तो ये हर एक घर का अपना तरीका होता है बट मैं आपके साथ अपने घर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ कि किस तरह से हमारे यहाँ पर बनता है तो चले हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक अदद प्रेशर कुकर क्योंकि हमने इनको झटपट बनाना है तो सबसे पहले मैं मोगरे ऐड कर दूँगी प्रेशर के अंदर ये गए मोगरे और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी कटी कर हुई लहसुन और प्याज ये गई दोनों चीज़ें इसके अंदर और साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी अपने पूरे स्पाइसेस ये गए इसके साथ ही टमाटर और हरी मिर्चें ये भी इसके साथ ही ऐड कर दूंगी वेजिटेबल्स जो हैं इनको हम जितनी देर लगा के जितना टाइम लगा के पकाएंगे इनकी गज़ाइत जो है वो उसके अंदर रहती नहीं है अगर हम इनको झटपट बना लेंगे सोते करके जितनी ये जल्दी बन जाएंगी उतनी ही गज़ाइय इनकी बरकरार रहती है तो साथ ही मैं इसके अंदर ऐड करूँगी एक कप पानी ये चला गया इसके अंदर एक कप पानी अभी मैं फ़्लेम को कर देती हूँ ऑन और फ्लेम को ऑन करके मैंने क्या करना है कि इसको मैंने ऊपर से कवर कर देना है इसको मैंने पकाना है वेट लगा के इसको हमने बंद कर देना है और हमने इसको वेट देना है फ़ाइव मिनट्स के लिए फ़ाइव मिनट्स के बाद मैं आपको दिखाती हूँ ये पाँच मिनट हो चुके हैं फ्लेम को ऑफ़ करके मैंने इसकी स्टीम निकाल दी है अभी मैं इसको खोल के देख लेती हूँ राहरिम ये देख सकते हैं आप खोलने के बाद बिल्कुल नॉर्मल सा पानी बचा है इसके अंदर अभी यहाँ पे मैं इसके अंदर ऐड करूँगी आलू और मटर दोनों चीज़ें एक साथ जाएंगी साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी पिसी अदरक और साथ ही इसमें मैं ऐड करूँगी हाफ कप के करीब ऑयल फ्लेम को ऑन कर देते हैं और अब हमने करनी है इसकी खूब अच्छे से भुनाई यहाँ तक कि हमारे आलू और मटर जो हैं वो भी अच्छे से गल ये देखें बीच में अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसमें थोड़ा सा गर्म पानी भी ऐड कर सकते हैं अदरवाइज़ आलू मटर भी गलते हुए ज़्यादा टाइम लेते नहीं हैं भूनते भूनते तकरीबन ये गल जाएंगे तो अभी इसको हम खूब अच्छे से भून लेंगे मोंगरे जो हैं वो आपके आलू और मटर के अंदर इस तरह से बिल्कुल मिक्स होने चाहिए साबुत जो नजर आते हैं वो अच्छे नहीं लगते सब्जियां हमारे यहाँ पे जो हैं वो अच्छे से भुन चुकी हैं तकरीबन देख सकते हैं आप किनारों ने ऑयल रिलीज करना शुरू कर दिया सब्जी को भुने के बाद मैं इसके अंदर हाफ कप पानी ऐड कर दूंगी आलू और मटर जो है वो अच्छे से गल जाए और मैं इसको कर दूंगी ऊपर से कवर आंच को जरा हल्का कर दूंगी तीन से चार मिनट के बाद मैं चेक करती हूँ इनको चार से पांच मिनट के बाद हम इसको खोल के चेक कर लेते हैं बीच पे एक दफा पहले खोल के हिला लिया था मैंने इसको तो ये देखिए सब्जी तकरीबन तो हमारी डन है आलू भी गल चुके हैं अच्छे से तो यहाँ पे मैं सब्जी को करूँगी डिश आउट इसी दौरान अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें देखिए हमारी कितनी ज़बरदस्त आलू मटर और मोंगरे की सब्जी जो है वो बनके तैयार हो चुकी है तो अनमोल किचन से मुझे दीजिए इजाजत एक नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगे तब तक के लिए अल्लाह